एनटीपीसी कैंडिडेट के लिए एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। देखिए ऑलरेडी कई सारे आरआरबी एनटीपीसी लेवल 3 में जो कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट दिए थे उनका रिज़ल्ट ऑलरेडी पब्लिश कर दिया था। देखिए आरआरबी भोपाल, अहमदाबाद, गुवाहाटी और मुंबई डिवीजन बोर्ड में आरआरबी ने अभी तक पब्लिश नहीं किया था, पर हाल कुछ ही मिनट पहले आरआरबी मुंबई लिंक एक्टिवेट कर दिया। इधर आपको मुंबई बोर्ड का नाम नहीं दिखेगा, पर क्योंकि इधर अभी तक अपडेट नहीं हुआ है। पर आप जाएंगे, इधर रजिस्टर नंबर देने के बाद आपका जो डेट ऑफ बर्थ वो फिल करने के बाद आप लॉगिन करेंगे तो आपको मुंबई से अगर आप वो एग्ज़ाम दिए हैं तो आपको टाइपिंग टेस्ट रिज़ल्ट शो हो जाएगा। कई सारे बच्चों ने अभी तक देख चुका है, कई सारी स्क्रीनशॉट भी मुझे भेजा है, मैंने वो भी चेक किया। आप जाइए, जल्दी जाइए, जो आरआरबी मुंबई से टाइपिंग टेस्ट दिया है जल्दी जाइए, रिज़ल्ट देखिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। देर मत कीजिए, क्योंकि जितना देर करेंगे उतना ये भीड़ हो जाएगा। मतलब गैदरिंग ज़्यादा होने से रेलवे में आप जानती ही है कि ये एरर शो होने लगता है, एक साथ बहुत क्लिक होता है, एरर शो होने लगता है। इसीलिए जल्दी जाइए और अपना रिज़ल्ट चेक करिए। टेलीग्राम चैनल प्रीप विथ टेलीग्राम चैनल पे आपका जो रिज़ल्ट है स्क्रीनशॉट उधर भी भेज सकते हैं। और अगर ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए और लाइक बटन प्रेस करिए इस वीडियो का। थैंक यू।